से खसक जा, फिर मैं इधर हो जाऊंगी। गुड मॉर्निंग सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। मे ऑल सेंटिएंट बीइंग्स बी एट पीस, मे नो वन सफर फ्रॉम इलनेस, मे ऑल अटेन सेल्वेशन, मे नो वन सफर। आई डॉक्टर कविता सोनी एंड आई सौम्या लाल from IPS Academy, the Institute of Engineering and Science, extends a very warm greeting to everyone in attendance. The presence of our extraordinarily gifted and accomplished visitor, Dr. Bharat Rawat Sir, makes today a remarkable occasion. To showcase our gratitude for attending this ceremony despite his busy schedule, I would like to invite Dean Administration, Dr. Rajesh Kaushal, to felicitate our guest of honor. Dr. Bharat Rawat Sir is currently working as full-time cardiologist as associate director at Medanta Hospital, Indore. He has 20 years of experience in the field of cardiology. Sir also took short training sessions at Stanford Hospital, USA, Mount Elizabeth Hospital, Singapore, Soroka Medical Hospital, Israel, and Second Red Cross Hospital, Kyoto, Japan. Sir was deputed as executive director and head of cardiology department at Norwich International Hospital, Kathmandu, Nepal in 1999. He has conducted more than 15,000 diagnostic and therapeutic procedures successfully. Sir has to his credits many scientific papers presented in various national and international conferences. He has widely traveled to present the cardiac data from Nepal to USA, France, Dubai, China, Philippines, Spain, Germany, Singapore, UK, Israel, Japan, and Australia. He has been awarded fellowship from American College of Cardiology in year 2012 in Chicago. In year 2014, he was awarded another fellowship in USA. On January 2018, Dr. Rawat was awarded fellowship by European Society of Cardiology. Looking at his medical qualifications, he did his DM Cardiology from BHU Varanasi in year 1998. He did his MD Medicine from MGM Medical College, Indore in 1994, and MBBS from MGM Medical College, Indore in 1991. Sir has special interest in promoting healthier lifestyle for prevention of heart diseases. He has written more than 500 health-related articles in various magazines and has given more than 2,000 talk shows, including TED Talks. Dr. Rawat Sir has also authored a popular book on healthier lifestyle for a healthier heart, which is available in Hindi and English languages. He explained in one of the many informative videos that how eating on time, minimizing the use of modern technology like cell phones, waking up on time, followed by regular yoga practice, eating home-cooked meals, and managing our mood would help us maintain a healthy heart and lead an overall happy lifestyle. All of this boils down to one clear idea:
wellness pursues higher standards of excellence than simply the absence of disease. Wellness puts our overall well-being in body, in mind, and in spirit before any disease. In light of the fact that his remarks not only inspired us to lead better lifestyle, but also to adopt a positive outlook, I would like to invite him on stage to share his valuable thoughts and knowledge. हाय गुड मॉर्निंग. रात की नींद वींद हो गई है पूरी? कितने लोगों को जबरदस्ती यहाँ बिठाया गया है? आधे लोगों को. तो दरवाज़ा बंद थोड़ी है पीछे का यार, दरवाज़ा खुला है. और कोई वहाँ पर कोई बाउंसर्स भी नहीं है, आप जा सकते हैं. मेरा नाम भरत रावत है और मैं आज आपके साथ कुछ शेयर करना चाहता हूँ जो मैंने अपनी लाइफ में सीखा है. शायद मैं उम्र में आपके पिताजी से का बड़ा भाई लगता हूँ. और आपने ये धरी रखना है. सो फर्स्ट ऑफ ऑल आई एम एक्सट्रीमली इम्प्रेस्ड. क्या शानदार आपका इंस्टीट्यूट है और आपको मेरे बारे में इतनी सारी चीज़ें इन लोगों ने बताई हैं. मैं भी आपके बारे में बात कर रहा था आपके टीचर से. सो ये कैसे होगा? ऑन नहीं है शायद. थैंक यू. सो आपके बारे में भी मुझे कुछ चीजें पता पड़ी. एंड फर्स्ट थिंग दैट दे टोल्ड मी दैट ऑल ऑफ यू आर वेरी इंटेलिजेंट. इज दैट राइट? सब इंटेलिजेंट ही आते हैं, बट स्टिल यू आर वेरी पोलाइट. आप लोग हम्बल भी हैं, पोलाइट भी हैं. एंड देन आई वॉज टोल्ड दैट यू आर ऑल्सो वेरी सिंसियर. नो वंडर यू आर एट अ प्लेस कॉल्ड IPS Academy of Institute of Engineering and Science Indore. वेलकम टू IPS. अब ये क्वालिटीज तो आप में इनहेरेंट ही हैं, राइट? फर्स्ट ऑफ ऑल आई वुड लाइक यू टू रिमेंबर दिस दैट एवरीथिंग हैपन्स विद लॉट ऑफ एफर्ट्स. आपके पेरेंट्स का, आपके सीनियर्स का, आपके टीचर्स का, आपके प्राइमरी स्कूल के टीचर्स का काफी योगदान रहा होगा, तब आप आज यहां पहुंचे हो. सो ईश्वर के प्रति, पेरेंट्स के प्रति कृतज्ञता का भाव लेकर, ग्रेटफुलनेस के साथ आप अपने आगे वाले सालों को एंजॉय करेंगे, यूज करेंगे. इसको बहुत लाइटली नहीं लेंगे, इतना आसान नहीं है. यहाँ जितने फ्रंट रो में बैठे हैं इंक्लूडिंग मी, हम लोगों के पास आई डोंट नो कितने लोग इतनी शानदार इंस्टीट्यूट में पढ़े हैं. मैं तो नहीं पढ़ा. तो अब आपको जब मौका मिल गया है तो एज वेल यू कुड यूज इट प्रॉपरली, राइट? सो आई हैव सम टिप्स टू शेयर विद यू टुडे. तो जब मुझे फोन आया कि मुझे इस तरह से कुछ करना है, किसने कॉन्टेक्ट किया था मुझे? अच्छा, थैंक यू सो मच. आप मुझे कैसे जानते थे? मनीष, चलिए ठीक है. तो आपको पता है अगर टॉक अच्छा निकला तो ठीक ही है, गड़बड़ निकला तो किसको ब्लेम करना है, राइट? यू नो होम टू ब्लेम. सो 8 टिप्स क्या बात करेंगे आज? विल टॉक अबाउट टाइम, विल टॉक अबाउट डोंट मिसयूज योर ब्रेन, विल टॉक ब्रीफली अबाउट हैव पेशेंस, ऑल गुड थिंग्स विल हैपन, हैंडल स्ट्रेस, यू नेवर लूज, हेल्दी लिविंग, who are the heroes of your life, don't react, respond, and finally what's your goal, what's the purpose of your life. Shuru kare, abhi se neend to nahi aa rahi hai dekhkar, start kare. Chalo, let's start. Ek to time wasters. Acha ek baat aur hai ki ab hum jo talk dene wale hain to jaise aapko bataya gaya I am अ मैराथनर एंड ऑल्सो राइटर. तो मैं कुछ बुक्स लेकर आया हूँ. दिस इज माई सेकेंड बुक. थर्ड बुक तो अभी
जस्ट रिलीज हुई है तो उसकी कॉपी ज़्यादा नहीं है, लेकिन दिस इज़ ऑन लाइफस्टाइल, हेल्दी लाइफस्टाइल इन हिंदी, और मैं ये वापस लेकर जाना नहीं चाहता। तो आप में से जो इंटरेक्ट करेंगे उन सबको एक एक कॉपीज देते जाएंगे। शुरू, बी रेडी टू आंसर, ओके। द विच इज द मोस्ट बेस्ट रिस्ट वॉच? यस, रोलेक्स। अच्छा एक बात बताओ, मेरे पास 200 रुपए की घड़ी है, आपके पास 2,00,000 रुपए की रोलेक्स है, क्या अंतर क्या भाई? मेरी घड़ी के अंदर भी 24 घंटे, एक दिन में 24 घंटे होते हैं, आपकी घड़ी में कितने होते हैं? रोलेक्स में, रोलेक्स में कितने होते हैं? हेलो, रोलेक्स में कितने घंटे होते हैं एक दिन में? ओ 24 ही होते हैं, फिर क्या फायदा यार। दैट मींस आप अपने पिताजी से कह सकते हो कि मुझे महंगी घड़ी दो, लेकिन आपके पिताजी घड़ी तो खरीद सकते हैं लेकिन समय नहीं खरीद सकते, राइट? तो आपने प्रूव कर दिया कि सबके पास 24 घंटे ही हैं, और ये 24 घंटों का किस तरह से आप यूटिलाइजेशन कर रहे हो ये बहुत ही महत्वपूर्ण चीज है। सबसे महत्वपूर्ण ये है कि पिछली रात को सोने से पहले कि जो 2 घंटे गए, क्या वो आपकी लाइफ के गोल से संबंधित थे? डू यू फील प्राउड द वे यू स्पेंट लास्ट 2 आवर्स ऑफ योर लास्ट नाइट? बस नहीं, आंसर योर सेल्फ, और ये रोज होना चाहिए। दैट इज वन क्राइटेरिया ऑफ अ डिसिप्लिंड लाइफ, कि आपने सोने से पहले का 1 या 2 घंटा जो भी कार्य किया, क्या वो आपके जीवन के बड़े ध्येय की तरफ था? दैट शोज योर डिसिप्लिन ऑफ योर लाइफ। डू यू फील हैप्पी अबाउट इट? डू यू फील प्राउड? यार मैंने कल रात को बड़ा अच्छा काम करके सोया था। अच्छा एक बात बताओ, अगर मैं आपसे ये कहूं कि आज है ना 21 नवंबर है, राइट? सॉरी, ओ 20 नवंबर है, ओ अक्टूबर है। अच्छा डज इट मैटर, डज इट मैटर कि अक्टूबर है कि नवंबर है, या 20 है कि 21 है, कैसे मैटर करता है बताओ? अबे और बताओ कैसे मैटर करता है? एनीवन? और बताओ? यस यस, और बताओ? एनीवे लेट्स दिस फर्स्ट कॉपी गोज टू दिस यंग बॉय, व्हाट्स योर नेम? अथर्व तिवारी, कांग्रेचुलेशन, लेट्स गिव अ बिग हैंड। एग्जाम्स के दिनों में सुबह के 8 बज रहे हैं कि शाम के 8 बज रहे हैं, डज इट मैटर? सुबह के 8 और शाम के 8 भी मैटर करता है, 2 घंटे भी मैटर करता है, और यहां पे दिन भी मैटर नहीं कर रहा है, वो बोल रहा है कि दिवाली है, चिल्ड्रंस डे है, बताओ। अरे आप ये बोलो कि अभी इतने से दिन बचे, मेरा टारगेट था अक्टूबर में ये खत्म करने का, और अक्टूबर के 3rd वीक में ये खत्म करना था, 4th वीक में ये खत्म करना था, और 20 तारीख को ये करना था, और 21 तारीख को ये करना था, कैसे 21 हो सकती है? और 20 तारीख को सुबह ये करना था, और 20 तारीख को शाम को ये करना था। आपका दिन आया और गया, ऐसे नहीं होना चाहिए। नो डे शुड स्लिप अवे, नॉट अ पार्ट ऑफ द डे शुड स्लिप अवे, देन यू कैन से कि आई एम नॉट वेस्टिंग टाइम। सो इफ यू हैव एनी पार्टी और एनी मूवी और एनी अदर एक्टिविटी टू डू, फर्स्ट यू शुड अर्न इट। हाउ डू यू अर्न इट? कि आप पहले उस दिन जल्दी उठें, समय निकाल के अपना कुछ जो भी टारगेट है उसको पूरा करें, फिर शाम को 1 घंटा जो आपको रिलैक्सिंग एक्टिविटी करना है वो करें। दैट इज हाउ यू अर्न दैट एक्टिविटी। ये नहीं कि चलो यार आज तो पार्टी जाता हूं फिर रात को देख लेंगे, पहले अर्न करिए और फिर उसको करिए। और मेरा आपसे निवेदन है कि अपने टाइम वेस्टर्स आइडेंटिफाई करें। व्हाट आर योर टाइम वेस्टर्स? फेसबुक, नॉट टेक्स्टबुक। तो आप लोग खुद ही आइडेंटिफाई करो अपना टाइम वेस्टर एंड ट्राई टू रिमूव दैट टाइम वेस्टर, बिकॉज जब आप उन टाइम वेस्टिंग एक्टिविटीज में हो उसी वक्त बाकी की दुनिया आपसे आगे निकल रही है। दैट इज द एग्जैक्ट टाइम व्हेन रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड इज मूविंग अहेड ऑफ यू। और आप यकीन मानिए कि आपका कॉम्पिटिशन यहां बैठे वाले लोगों से बिल्कुल नहीं है,
सारी दुनिया से कंपटीशन है आपका. डोंट थिंक आईपीएस के अंदर यार मेरा रैंक ही है, मैं तो इसको ही है, मैं तो ठीक ही हूं. दिस इज नथिंग. सो माय फर्स्ट पॉइंट इज आइडेंटिफाई योर टाइम वेस्टर्स. अगर मैं आपके टीचर से पूछूं कि एक अच्छे स्टूडेंट में दिमाग अच्छा ज्यादा अच्छा होना जरूरी है या वो हार्डवर्किंग हो ज्यादा जरूरी है, आपको क्या लगता है? अगर मैं आप लोगों का सबका आईक्यू चेक करूंगा ना, तो आईक्यू में ज्यादा अंतर नहीं आएगा. लेकिन अगर हार्डवर्किंग सिंसियरिटी चेक करी जाए, तो एक लड़का है जो एवरेज प्रतिदिन 4 घंटे पढ़ता है और दूसरा लड़का है जो प्रतिदिन 3 घंटे पढ़ता है, तो कैसे आप उसको अपनी इंटेलिजेंस से कवर करोगे? और एक जना आधा घंटा पढ़ता है, तो आधा घंटा और 4 घंटा कंपेयर नहीं हो पाएगा. सो सिंसियरिटी एंड हार्ड वर्किंग इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. आप अपने आप को बहुत ज्यादा बादशाह मत समझिए, बहुत ज्यादा स्मार्ट मत समझिए कि मैं तो सब कर लूंगा. और जो लोग ज्यादा इंटेलिजेंट होते हैं, मेरे को उनसे ज्यादा तकलीफ होती है, क्योंकि आप कई बार उस इंटेलिजेंस का मिसयूज कर लेते हो. कैसे मिसयूज होता है? आपकी मम्मी ने नॉक किया, अरे बेटे सोए नहीं अभी तक? नहीं मम्मा, ऑनलाइन असाइनमेंट कर रहा हूं. अच्छा अच्छा बेटे ध्यान से करो. मम्मी चली गई, क्या बेवकूफ बनाया मम्मी को, वापस चैटिंग शुरू. आप अपने मम्मी को, पापा को, भैया को, टीचर्स को, अंकल को बेवकूफ बनाइए, बिल्कुल बना सकते हैं. चीटिंग करिए, बिल्कुल कर सकते हैं. शॉर्टकट ढूंढिए, बिल्कुल ढूंढ सकते हैं. और फिर आपको किसी दुश्मन की जरूरत नहीं है अपने अपने जीवन में. आप खुद ही अपना कुंडा करने के लिए बहुत हो. अब आपको हराने के लिए कोई बाहर की कोई किसी विशेष व्यवस्था की जरूरत नहीं है. यह आपने बिल्कुल अच्छा तरीका ढूंढ लिया है कि आप अपने जीवन को कैसे बर्बाद करेंगे. सो दिस इज व्हाट आई से मिसयूज ऑफ ब्रेन. झूठ बोलना, शॉर्टकट ढूंढना, छुपाने की कोशिश करना, मूर्ख बनाना, अपने मम्मी अपने पापा को ही बेवकूफ बनाना, इसमें कोई उपलब्धि की बात नहीं है, कोई शान की बात नहीं. आपके जैसा मूर्ख व्यक्ति दूसरा नहीं है, तो वो मत करें. अगर आपको भगवान ने अच्छा ब्रेन दिया है, उसको प्रॉपरली यूज करें. अभी का अभी सोचो कि मैंने कितनी बातें अपने मम्मी या पापा से छुपाई हैं, कितनी बार उनको बेवकूफ बनाने की कोशिश करी है. लज्जा से सिर झुक जाना चाहिए आप लोगों का, और आगे नहीं करेंगे ऐसा अपने मन में आपको पक्का करना चाहिए. दैट इज माई पॉइंट नंबर 2, मिस यूज ऑफ ब्रेन. आप में से बहुत से स्टूडेंट्स इस उम्र में ऐसे होते हैं दोस्तों, अरे यार उसके पास यार देखो यार क्या क्या कपड़े पहन के आता है, वो यार लड़की कौन सी बाइक पे आती है, वो कौन सा परफ्यूम लगाता है, उसके पास कैसा चश्मा है, उसके पास कौन सा फोन है. आप बहुत इत्मीनान से रहो, इस कंपटीशन में मत पड़िए, बिल्कुल इत्मीनान से रहिए, क्योंकि ये बिल्कुल बेहुदा ख्याल है आपके मन के. आपका जीवन बहुत आगे लंबा है, अभी आप अपनी प्राथमिकताओं पे, अपनी प्रायोरिटीज पे ध्यान दो, और ये शो ऑफ की चीजों पे बिल्कुल ध्यान मत दीजिए. और शो ऑफ होता है, अरे यार सबका बॉयफ्रेंड है, सबका बॉयफ्रेंड है, मेरा कौन, चलो यार कल से वही लड़का मेरा बॉयफ्रेंड. अरे यार सबकी गर्लफ्रेंड है, यार चलो कल से वही लड़की मेरी गर्लफ्रेंड. चलिए मेरे साथ जोर से कहें, एवरीवन इज फ्रेंड, नो बॉयफ्रेंड नो गर्लफ्रेंड. देखो 2-4 तो टूट गए आज ही. अच्छा आप में से कोई स्पोर्ट्स में है, रनिंग रन करता है कोई, थोड़ा बहुत 2 किलोमीटर 5 किलोमीटर? आ जाइए. नहीं अभी थोड़ा ना दौड़ रहे हैं, आ तो जाओ. हाँ दोनों जने आ जाओ. चलो लेट्स गिव अ बिग हैंड टू दीज 2 यंग स्पोर्ट्स पर्सन. हाय हाय मॉर्निंग. क्या नाम है आपका? अश्लय. अनीशा, ग्रेट. ठीक है. अच्छा एक बात बताओ, आपका इतना अच्छा कैंपस में अभी बात कर रहा था तो उन्होंने बताया डॉक्टर साहब हार्ट के डॉक्टर और कार्डियोलॉजी के हिसाब से ही बनाया हुआ है. तो अगर ये बताओ कि अगर हम अश्लय यार ये तो मुझे याद करना पड़ेगा, अश्लय और अनीशा,
अश्लय और डॉक्टर रावत, चलिए, और अगर हम 2 किलोमीटर रेस लगाएं तो कौन जीतने वाला है? अश्लय, ऑफ कोर्स, लेट्स गिव बिग हैंड टू अश्लय. व्हाट अबाउट अनीशा एंड डॉक्टर रावत, कौन जीतने वाला है? अनीशा जीतने वाली है. अच्छा एक बात बताओ, तुम्हारे 4 पैर हैं, मेरे तो 2 ही हैं, तो तुम्हारा एक पैर और तुम्हारा एक पैर हमने बांध दिया, अब तुम लोगों के कितने पैर हो गए? 3. मेरे कितने हैं? 2. ठीक है, अब हम दौड़ लगाए, अब कौन जीतेगा? अब डॉक्टर रावत जीतेंगे. ये इट्स नॉट इंपॉर्टेंट, पर ये डू यू थिंक इट इज अ फेयर रेस और अनफेयर रेस? बिट ऑफ अनफेयर. व्हाई अनफेयर? Because you're having your move free, if we'll make a group, we'll work like a team. So it's possible. Then it's that not you'll a win. Team. It's not a team. But ये बात सही कही आपने कि आप तो कह रहा है कि डॉक्टर रावत आप तो फ्री होके दौड़ रहे हो और हमको तो आपने बांध दिया है. तो दोस्तों अगर फिजिकल बॉन्ड कैन स्लो यू सो मच, इमोशनल बॉन्ड कैन फर्दर स्लो यू डाउन. सो अगेन एवरी वन इज माई फ्रेंड. No boyfriend, no girlfriend. Thank you very much. Let's give a big hand to this. अच्छा अच्छा ये लेके जाओ. Wish you all the very best. God bless you. God bless you. Chemistry, biology, दूसरे आपके physics, ये सारे आपके boyfriends, girlfriends हैं, इन्हीं को boyfriends, girlfriends बनाए. आपके घर में enough relatives हैं, बहुत relations हैं, उन्हीं पे ध्यान दीजिए. अभी और additional, अच्छा मुझे एक बात बताओ, आप उस बंदे से कैसे कॉम्पीट करोगे जिसे कोई फर्क नहीं पड़ता है कि वो कैसा दिख रहा है, उसे कोई फर्क नहीं पड़ रहा है कि वो लड़की आज किससे बात कर रही है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है कि उसको व्हाट्सएप पे किसी ने लाइक करा, जवाब दिया कि नहीं दिया. उस बंदे से आप अपने आप से पूछो, क्या आप वो स्वतंत्र व्यक्ति हो? क्या आप वो स्वतंत्र स्टूडेंट हो जिसे कि फर्क नहीं पड़ता है कि मैं कैसा दिख रहा हूं, लोग मेरे बारे में क्या बोल रहे हैं, मेरी क्या ओपिनियन बन रही है, मेरे ग्रुप में कितने हैं, उसके ग्रुप में कितने हैं, उसे कोई. और मेरी बात मानिए आप, जो आपको जितना बोरिंग, जितना आइसोलेटेड, जितना थोड़ा सा शायद दिखने में मूर्ख लग रहा है, वही आप लोगों से बहुत आगे निकल जाने वाला है. और जिसको आप बहुत इंटेलिजेंट समझ रहे हो, जो बहुत अच्छी तरह से बोलता है, जिसके बहुत सारे फ्रेंड्स हैं, जो बहुत शो ऑफ कर रहा है, वो 10 साल बाद कहीं दिखने वाला नहीं है. ये बिल्कुल हकीकत है लाइफ की. तो आप ध्यान करिए, जो लोग ज्यादा थोड़े से घमंड में आ जाते हैं और जो लोग ज्यादा खूबसूरत दिखने की कोशिश करते हैं, जिनका बड़ा ग्रुप होता है, जो ज्यादा स्मार्ट दिखने की कोशिश करते हैं, वो सब लाइफ गायब कर देती है उन लोगों को. एंड देन मोस्ट ऑफ देम आर सिटिंग इन द साइकेट्रिस्ट ओपीडी, क्योंकि उनको समझ में नहीं आता, मानसिक संतुलन खराब हो जाता है उनका. लाइफ बड़ी जटिल है और बहुत सही तरीके से आपको जज कर लेती है. तो अभी तो आप आर्टिफिशियल तरीके से जी सकते हैं, लेकिन बहुत जल्दी आपको रियल लाइफ का सामना करना पड़ेगा. डोंट शो ऑफ, ट्राई टू बी दैट फ्री पर्सन जिसे कोई फर्क नहीं पड़ता है, और तब आपकी दौड़ बिल्कुल बढ़िया होगी. आप बिल्कुल छोड़ दीजिए सबको. और वैसे भी अगर फिर आप भी अगर पीछे ही रह गए और आपको आगे कुछ अच्छा जॉब नहीं मिला, तो वैसे भी आपकी गर्लफ्रेंड छोड़ देगी आपको फिर, ट्रस्ट मी. तो इसलिए बेटर यह है कि आप अपना करियर बनाओ पहले. ओके, थोड़ा हैवी हो गया, राइट? अच्छा, टॉप 3 बॉलीवुड हीरोइंस कौन सी चल रही है? पीछे वाले तो बताओ. 2, 3. अच्छा, टॉप 3 हॉलीवुड हीरोज. अब ब्रैड पिट कभी जाएगा कि नहीं जाएगा? वेरी नाइस. ओके, नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन, टेल मी द टॉप 3 टॉपर्स ऑफ IPS लास्ट ईयर. देखो, दे आर योर हीरोज, सो दैट्स माई पॉइंट नंबर 4. आइडेंटिफाई हु आर द हीरोज ऑफ योर लाइफ, योर सीनियर्स, आपके सीनियर बैच, उसका सीनियर बैच, उसका सीनियर, अगले 2-3 साल के सीनियर बैचेस के टॉपर्स कहां हैं? वो आपके कॉन्टेक्ट लिस्ट में है कि नहीं है? आपने पिछले 1 हफ्ते में अपने टॉपर से बात करी है सीनियर बैच के? ये गलती हो गई. आप उन्हें ढूंढो, वो क्या कर रहे हैं, उन्होंने कैसे किया, उन्होंने क्या गलतियां करी, क्या किया, और उनसे सीखिए. वो आपको गाइड करेंगे, आपके टीचर्स, करंट टीचर्स, पास्ट टीचर्स,
उनके संपर्क में रहें, दे आर द रियल हीरोज ऑफ योर लाइफ, और अभी के लिए नहीं, लाइफ लॉन्ग। आज भी मैं 55 वर्ष का हूं, अभी भी मैं अपने सीनियर्स के टच में हूं, प्राइमरी स्कूल से लेकर एमडी तक, और मैं अभी भी उनकी हेल्प लेता हूं। कई बार आप धीरे धीरे प्रोफेशनल हेल्प की जगह लाइफ के अंदर हेल्प लेना शुरू कर देते हो, एज अ गाइड, एज अ गुरु इन द रियल सेंस, बट यू हैव टू मेंटेन एंड नर्चर दैट रिलेशन राइट फ्रॉम द बिगनिंग। ये उम्र एकदम सही है, अभी आप जो कॉन्टेक्ट बनाओगे वो कॉन्टेक्ट हमेशा के लिए बने रहेंगे। सो दैट्स माई पॉइंट नंबर 4 टू यू, आइडेंटिफाई हु आर द ट्रू हीरोज ऑफ योर लाइफ, ही कुड बी योर हीरो। हेल्थ इज इंपॉर्टेंट। आप में से कितने लोग ऐसे हैं जो अपना और अपने घर वालों का हेल्थ का ध्यान रखते हैं? ओ लवली, कैसे ध्यान रखते हो बेटे? नहीं, अपने घर वालों का कैसे ध्यान रखते हो? चलो कोई बताओ, कोई, आप अपने घर वालों का कैसे ध्यान रखते हो हेल्थ का? व्हाट डू यू डू टू टेक केयर ऑफ हेल्थ ऑफ योर फैमिली? किसके साथ जाते हो? मम्मी पापा दोनों? कब जाते हो? सो लेट्स गिव अ बिग हैंड टू दिस यंग बॉय। क्या नाम है आपका? प्रणव को ये पसंद कर दो प्लीज। लवली, आई होप मोस्ट ऑफ यू डू इट। सो माय सजेशन इज, आप ये ध्यान रखें कि घर में जंक फूड का इस्तेमाल नहीं हो रहा। आप में से कितने ऐसे लोग हैं जो खाने के लिए जी रहे हैं और जीने के लिए खा रहे हैं? जीने के लिए खा रहे हो कि खाने के लिए जी रहे हो? अच्छा, जीने के लिए खा रहे। अच्छा एक बात बताओ, अभी है ना इस प्रोग्राम के बाद बाहर दो टेबल लगी है, एक टेबल पे 50 या 100 एप्पल है और दूसरी टेबल पे 100 कचौरियां हैं, पहले क्या खत्म होने वाला है? जीने के लिए खा रहे हैं कि खाने के लिए जी रहे हैं? हम पिछली बार कहां प्रेस्टीज गया था या मेडिकेप, वहां पे उसने कहा कि सर कचौरियां पहले खत्म हो जाएंगी और एप्पल सब जेब में रख के ले जाएंगे। आप ये ध्यान रखें कि सबके लिए एक ही डाइट है, खाने का सामान खेत से आए, किचन में उसे पचाने योग्य बनाए, फैक्ट्री का सामान घर ना आए और घर का बना हुआ खुशी से खाएं। यही है यूनिवर्सल डाइट जो कि है सबके लिए राइट। आप में से कितना लोग घर का ही खाना खाते हो? अच्छा, आप हाथ नीचे मत करना, मेरे साथ बोलो, हाँ अंकल मैं घर की बनी हुई सेव खाता हूँ, घर की बनी हुई ब्रेड खाता हूँ, घर के बने हुए बिस्किट खाता हूँ, रेवड़ी घर की है, गजक घर की है, फीनी घर की है। तो घर का बनावा मतलब घर का बनावा। इस दिवाली पे जो भी मिठाइयां हैं आप या तो उनको अपने वर्कर्स को दे दीजिए आसपास कहीं, और नहीं तो मत लीजिए, घर पे बनाइए। आप में से कोई किचन जाता है? लड़कों, लड़कियां नहीं, लड़कों में। अच्छा हाथ मत खड़ा करना, यहां आके रेसिपी पूछने वाला हूं, आधे नीचे हो गए। हाँ जी, तुम क्या पकाते हो? खड़े हो जाओ। नहीं नहीं, मैं मैगी की बात नहीं कर रहा हूं, मैगी के अलावा क्या पकाते हो? क्या बनाते हो? चलो, गॉड ब्लेस यू, थैंक यू सो मच, लेट्स गिव अ बिग हैंड टू दिस यंग बॉय, विल लर्न वंडरफुल। और आप क्या पकाते हो? दूध गर्म करके चाय? नहीं। हाँ जी, क्या बात है, बोलता है जो आप बोलो सब पका देंगे। लुक एट दिस यंग बॉय, लवली। चलो एनीवे, सो व्हाट आई एम ट्राइंग टू से इज कि लड़कों को किचन में जाने में परहेज नहीं करना चाहिए। दिस इज द राइट एज कि आप अभी से कुछ ना कुछ सीखना शुरू करो और हेल्दी कुकिंग सीखना शुरू करो। सो दैट बिकम्स, और एक और बात, वही शो ऑफ के लिए यार, अब है ना आपका एडवेंचर हो जाता है कि यार सब लोग क्या कहते हैं सुट्टा, अब सब। अच्छा एक बात बताओ, यहां पे जो लड़कियां हैं, गर्ल्स वुड यू लाइक टू हैव बॉयफ्रेंड्स जो स्मोक करते हो, ड्रिंक्स लेते हो? यस और नो? जोर से नो। तो लड़कों सुन लिया तुमने, लड़कियों को ऐसे लड़के पसंद नहीं है जो स्मोकिंग कर रहे हैं और ड्रिंक्स कर। अच्छा लड़कों, डू यू लाइक गर्लफ्रेंड्स, आपकी गर्लफ्रेंड स्मोक करे, अल्कोहल ले आपको, डू यू लाइक, यस और नो? कौन बोला यस?
Who said yes? Last time I was giving such talk, तो पीछे से एक लड़के ने बोला yes. मैंने उसको बुला के पूछा, मैंने कहा अच्छा गर्लफ्रेंड अगर आपकी स्मोक करे ड्रिंक्स ले चलेगा? बोलते हाँ चलेगा ना. मैंने कहा अच्छा बीवी? नहीं बीवी नहीं चलेगी. इसका मतलब ये तो पक्का हो गया कि ये गर्लफ्रेंड बीवी तो नहीं बनने वाली है. सो आप इस तरह की आदतें मत डालिए. व्हाट कुड बी द पर्पस ऑफ लाइफ? मैं गोल ऑफ लाइफ की बात नहीं कर रहा हूं, मुझे इंजीनियर बनना है, मुझे ये करना है. यस एनीवन? हाँ जी, हाँ जी बोलो. हेल्दी पर्सन बनना है मुझे. वेरी गुड, लेट यू बिग हैंड टू दिस बॉय. यस आई गेव यू अ कॉपी, यू गॉट द कॉपी ऑलरेडी. तो यार तुमको तो वैसे हेल्दी बनने के सारे गुण आते हैं, तुमको इस पुस्तक की जरूरत क्या है? बट स्टिल मे इट हेल्प यू स्टेइंग हेल्दी. यस एनीवन? हाँ जी कहिए. टू ऐड वैल्यूज इन अदर्स लाइफ लाइक किसी को हेल्प करना. यस यस. इन व्हाट वे? हाउ डू यू बिकम अ गुड सिटीजन? एंड या लेट गिव अ बिग हैंड. यस. आइडियल के क्या डेफिनेशन है बेटे? हाँ जी. टू बी हैप्पी. वेरी नाइस, लवली. यस इतने पैसे कमाने की. वेरी नाइस, लवली, गुड गुड. हाँ जी लास्ट. हाँ lovely, wish you all the best. very nice. yes. हाँ वही ड्रीम तो पूछ रहा हूँ. हाँ जी. टू बी एट पीस विद योर सेल्फ. तुम तो राइटर हो यार, लेट्स गिव अ बिग हैंड टू दिस गर्ल. वाह लवली. चलिए जी, तो आई गिव दिस बुक टू दिस बॉय. व्हाट्स योर नेम? हाँ यस करेक्ट. सो इन माई last TED talk you can watch on YouTube later on, I spoke on balance sheet of life. And balance sheet of life mein essentially I was speaking on this, that balance sheet could be what you have taken from this earth and what can you give back to this earth. So agar ek ishwar hai ya ishwar ko na mano to gardener hai, aap kuch samay ke liye is bagiche mein aaye, aap 50 saal 60 saal 70 saal aapne is bagiche mein rahe और मर गए, तो ये ईश्वर आपके आने से खुश हुआ या दुखी हुआ? आपकी मौजूदगी से बगीचा थोड़ा सा पहले से ज्यादा खूबसूरत हो गया या इसको और खराब करके गए? दैट इज द बैलेंस शीट ऑफ लाइफ, कि आपके असेट्स क्या थे और आपकी लाइबिलिटीज क्या थी. आपको कौन सा डॉक्टर पसंद आएगा? अब मैं ऐसा डॉक्टर बनके आपके पेरेंट्स को देखूं या ऐसा डॉक्टर बनके पेरेंट्स को देखूं? आपको भी सोचना है दोस्तों कि आप अधिकतर कैसे मूड में रहते हो. मोस्ट ऑफ द टाइम्स किसी बिटिया ने कहा यहां पर एट ईज एंड पीस विद माई सेल्फ. व्हाट अ लवली स्टेटमेंट. तो आप ईज और पीस में हो कि आप हमेशा लड़ाई के मूड में हो? सो वी शुड ट्राई टू सी दैट मोस्ट ऑफ द टाइम्स वी आर इन दिस मूड. सो नाउ आई एम कमिंग टू द एंड ऑफ माई टॉक. फ्यू मोर स्लाइड्स. वन मंत्रा इज डू गुड. अच्छा बताओ, मैं एक सेंटेंस बोलने वाला हूं या दो सेंटेंस, कौन उसको रिपीट करेगा यहां आके? आपका हो गया बेटा, आज तुम्हारा भी हो गया है. सम न्यू फेस. आजा बेटिया, आपको भी बुक मिल गया ना? नहीं मिला, आजा दौड़ के आओ. आपको लगता है ये बोल पाएगी? आइए. सो यू हैव टू स्पीक डू गुड. आप जूते होते उतार के बैठते हो? No, पास वालों को बदबू नहीं आ रही थी? आइए आइए आइए. डू गुड. डू गुड एंड फील गुड. एंड फील गुड. डू गुड अगेन. डू गुड अगेन. एंड फील गुड अगेन. एंड फील गुड अगेन. कीप डूइंग गुड. कीप डूइंग गुड. एंड कीप फीलिंग गुड. एंड कीप फीलिंग गुड. या स्पीक स्पीक. अच्छा ना स्पीक. डू गुड फील गुड. Do good again, feel good again, keep doing good and keep feeling good. Oh, let's give a big hand to this girl. Wow, lovely.
आप अच्छा करें, अच्छा महसूस करें, और अच्छा करें, और अच्छा महसूस करें, ताकि आप अच्छा करते रहें और अच्छा महसूस करते रहें. सो इट बिकम्स अ विशियस थिंग. यू शुड हैव दिस एज अ टॉय ऑफ योर हैप्पीनेस, कि मैं अच्छा करके खुश होऊंगा. आज आपने रात को एक चैप्टर पूरा कर लिया, एक आपका पूरा टारगेट था वो आपने अचीव कर लिया, नाउ यू फील गुड, सो दैट यू डू गुड अगेन एंड देन यू फील गुड अगेन एंड यू डू गुड अगेन एंड यू फील गुड अगेन एंड दैट बिकम्स अ हैबिट देन. एंड टू मोर मंत्रास. पहला मेरे साथ कहिए, आई विल लर्न एंड मूव. सो यू नेवर लूज इन योर लाइफ, इधर यू विन और यू, इधर यू विन और यू. Who said this? Aja. Correct. Let's give a big hand to this boy. Either you win or you learn. You never lose in your life. Either you win or you learn. Wish you all the best. God bless you. You never lose. You either win or you learn. So, but it is very important that you learn and move. आप वहां अटके मत रहो. बहुत बार हम अटक जाते हैं. यार उसने ऐसे कैसे कह दिया यार. हाँ देखो पता है उसने बहुत ऐसे कह दिया, मेरा तो बहुत मूड खराब हो गया. कैसे कह दिया, ये एकदम अव्वल दर्जे की बकवास बात है. ये आपकी लाइफ में नहीं होना चाहिए. इस वोकेबुलरी को हटा दीजिए. आज तो उसने मेरा पूरा मूड खराब कर दिया. नहीं आज तो मेरे को बहुत मूड खराब कर दिया. कैसे कह दिया, ये सब नहीं बोलना है. क्योंकि आप वहां से जा चुके हो, आप अटके हुए नहीं हो. वहां पर अटकना नहीं है, लर्न एंड मूव, आगे बढ़ना है. एंड दूसरा मेरे साथ कहिए, आई विल डू माई बेस्ट एंड नॉट वरी अबाउट द रेस्ट. आप बोलो यार बहुत कॉम्पिटिशन है यार, अपना कहाँ एडमिशन होगा आगे, ये कैसे होगा, वो कैसे होगा, इतनी कम सीट्स है. इतने स्ट्रेस में मत आइए, इतने तनाव में मत आइए. आई विल जस्ट डू माई बेस्ट एंड देन नॉट वरी अबाउट द रेस्ट. आपको मैं, आप में से कितने लोग ऐसे हैं जिनको लगता है खजूरी बाजार में बहुत जगह है. खजूरी बाजार कंजेस्टेड है कि बहुत जगह है उसमें. बहुत जगह कहाँ जगह. नहीं नहीं बेटे मैं दुकानों की बात कर रहा हूँ. हाँ जी. सो आप ये बात वापस जाके देखिए कि खजूरी बाजार के अंदर हर दुकान में बहुत जगह है, हर जगह पे बहुत जगह है. पर शर्त यह है कि आपको जाना पड़ेगा टॉप पे. किसी भी बिल्डिंग में घुस जाओ पर टॉप सबकी खाली होती है. और टॉप पे पहुंच जाओ, अपनी जगह खुद बनाओ. ये मत देखो कि कंजेस्टेड है. कोई कंजेस्टेड नहीं है यार. बहुत डॉक्टर्स हैं, बहुत इंजीनियर्स हैं, बहुत ये हैं, बहुत वो हैं, बहुत ये हैं, ऐसा मत सोचो. बस आप ये सोच लो कि मैं जो भी करूंगा बेस्ट तरीके से करूंगा. और वो तभी संभव है व्हेन यू एंजॉय व्हाट यू डू. तो आप वही लाइन पकड़िए जिसमें आपका पैशन और प्रोफेशन मिल जाए. एंड द लास्ट एक्टिविटी, दोस्तों मैं ट्रेवल करता हूं, कई बार नेचर में जाता हूं. लास्ट टाइम गया तो मैंने बतख देखी दो, वो आपस में झगड़ रही थी. क्वैक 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 आपस में ऐसा. और दो मिनट के अंदर मैंने जब मोबाइल निकाल के सोचा कि मैं फोटो लेता हूं, तो उन्होंने अपने विंग्स को फ्लैप किया और एक उधर और एक उधर बुदबुदाते हुए चले गए, जैसे कुछ हुआ ही नहीं था. आपको उसको देख के लग रहा है कि थोड़ी देर पहले ये झगड़ रही थी. चलो सीधे हो जाओ, सीधे बैठ जाओ, पूरे सीधे बैठ जाएं, मोबाइल हटा दें, दोनों हाथ फ्री, दोनों हाथ फ्री, दोनों हाथ साइड में कर लें, दोनों हाथ साइड में कर लें. हाँ भैया एक वीडियो बना लो इनका, प्रसन्नजीत इनका यहाँ से वीडियो बना लीजिए. दोनों हाथ साइड में कर लें, पीठ सीधी कर लें, हाथ का सारा सामान छोड़ दें. स्टार्ट. अब आपको मेरे साथ बोलना है क्वैक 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 क्वैक, जोर से क्वैक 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 क्वैक. वेरी नाइस. और आगे बढ़ जाना है. थैंक यू वेरी वेरी मच. Flap the wings often and move ahead. Friends, अगर आप ये चीज करेंगे then we can together make this place a better place to live in for the future generation. Now this is the reminder for your those 8 tips. I hope that you remember them now. Yeah? Wish you all the very best.
अगर बच्चों में से किसी का कोई क्वेश्चन है तो हम ले सकते हैं। ओवर थिंकिंग कैसे छोड़ें? यस सर, आप आ जाएं, आप भी आ जाएं। ये मैं आपकी लाइब्रेरी के लिए एक तो ये तो मेरा ये तो मेरा प्रिस्क्रिप्शन है फॉर हेल्दी एंड हैप्पी लिविंग। क्या प्रिस्क्रिप्शन है? तीन दवाइयां लिखी हैं इसमें। यस कहिए। और ये मेरा प्रश्न है, थैंक यू। ये एक और सेट है, मैं यहाँ छोड़ के जा रहा हूँ। और ये कुछ किताबें हैं जो आप और शेयर कर सकते हैं। ये भी आप बैग, वो कहाँ गई आपकी वो डॉक्टर नेहा जो कोऑर्डिनेट कौन कर रहा था? और कौन कर रहा था कोऑर्डिनेट? हु टुक द इनिशिएटिव फॉर दिस प्रोग्राम? ये लेट्स गिव अ बिग हैंड टू डॉक्टर कविता। हाँ जी, क्या क्वेश्चन था? देखो अब ये तुम्हारा ऐसा है, हमारे एक प्रोफेसर थे वो कहते थे कि अगर किसी प्रश्न का उत्तर नहीं आता हो तो उस प्रश्न की तारीफ कर देना चाहिए। क्या बढ़िया क्वेश्चन पूछा है आपने बेटा। अभी मैंने बताया आई विल डू माई बेस्ट एंड देन नॉट वरी अबाउट द रेस्ट। आप है ना बाहर की दुनिया को उतना जरूरी, उतना महत्वपूर्ण, उतना इंपॉर्टेंट मत समझो जितनी आपको लगती है। और उसके लिए जो रास्ते हैं वो ये हैं कि आप थोड़ा सा कुछ दूसरी एक्टिविटीज भी करो, जैसे दौड़ लगाएं, जैसे अच्छी पुस्तक पढ़ें, जैसे बुजुर्गों के साथ, दादा दादी के साथ कुछ समय बिताएं, जैसे कि भजन संध्या करें, जैसे कि प्राणायाम और ध्यान करें। इनसे आपको पता पड़ेगा कि बाहर की दुनिया का एक ड्रामा है, वो ड्रामा में पार्टिसिपेट करो पर उसके अंदर पूरा का पूरा डूब मत जाओ। देन ओनली यू कैन डिक्रीज योर थिंकिंग। और बताएं। हाँ, प्रोक्रेस्टिनेशन भी ये है कि आप को अपनी प्रायोरिटीज पे आपको कॉन्सेंट्रेट करना है। आपको बोलना है कि नहीं भाई ये मेरी प्रायोरिटी है एंड इट शुड गिव यू हैप्पीनेस। इफ समथिंग इज गिविंग यू हैप्पीनेस यू विल नेवर पोस्टपोन इट। आपको पक्का होना चाहिए कि नहीं ये करूंगी तो मुझे अंदर से खुशी मिलेगी, फिर वो करोगे ही आप। एंड देन मैनी टाइम्स यू शुड राइट डाउन वॉट यू वॉन्ट टू डू। इट मेक्स अ ग्रेट कमिटमेंट वेन यू राइट डाउन। ऑल्सो अगर ये पढ़ाई से संबंधित बात है तो मेरा आपसे निवेदन है कि जैसे अगर आपने केमिस्ट्री पढ़ी और केमिस्ट्री का आपको चैप्टर पढ़ना है से बेंजीन, अब बेंजीन के बारे में आप उसको खोलो, उससे पहले आप उस किताब के ऊपर बंद करके एक कागज लीजिए और उस पर बेंजीन के बारे में आपको जो जो आता है आप पहले लिखना शुरू करो। अरे यार बेंजीन का क्या डेफिनेशन है, कैसे होता है, कैसे बॉन्ड्स होते हैं, यूज क्या है, रिएक्शंस क्या है, अब तो मुझे कुछ नहीं आता इसके बारे में, बस यार मेरे को और कुछ भी याद नहीं। अब किताब खोलिए, अब आप वो चीजें देखोगे जो आपको नहीं आती थी, अदरवाइज आप बार बार वही चीज पढ़ते जाओगे जो पहले पढ़ी थी और जो नहीं आता था वो चौथी बार की रीडिंग में भी नहीं आएगा। तो पहले आप अपने अंदर से सारा निकाल लो कि यार इसके बारे में, प्रिज्म के बारे में, इसके बारे में मुझे और नहीं आता है, फिर आप उसको पढ़ना शुरू करोगे तो आप इंटरेस्ट से पढ़ोगे। पर सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि आपको अपनी प्रायोरिटीज, अपने टारगेट्स बना के रखने। आई रिक्वेस्ट ऑल ऑफ यू रिमेंबर पॉइंट नंबर वन, टाइम वेस्टर्स। और उसको अवॉइड करने का तरीका यही है कि टारगेट्स बनाइए कि मेरे को आज ये करना है और उसको लगा दीजिए एक कहीं पर जहां पे आपको दिखता रहे। कोई बात नहीं, पूरा टारगेट नहीं हुआ, कल का फिर नया टारगेट बनाइए और कोशिश करिए कि जितना हो सके उतना करें। चलिए, थैंक यू। इट वॉज अ ग्रेट हियरिंग सर, थैंक यू वेरी मच फॉर योर इंस्पायरिंग वर्ड्स। नाउ आई वुड लाइक टू कॉल Dean Administration, Dr. Rajesh Kausal sir, to present a memento as a token of appreciation to Dr. Bharat Rawat sir. Sir, please come. Thank you. Thank you, everyone.